हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं फ़ोनिक्स की एक सीरीज़ लेके आई हूँ जिसमें मैं फ़ोनिक्स से रिलेटेड 2 या 3 वीडियोस और डालूँगी। तो चलिए आज पहला वीडियो है जो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि फ़ोनिक्स होता क्या है। तो फ़ोनिक्स किसी भी वर्ड को सही प्रोनाउंशिएट करना होता है या उच्चारण करना होता है। ये इंग्लिश के हर लेटर का एक हिंदी वर्ड होता है जो हम प्रोनाउंशिएट करते हैं, तो उसको हम सही ढंग से कैसे प्रोनाउंशिएट करें, इसी को हम फ़ोनिक्स कहते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि इंग्लिश के ए टू जेड लेटर का हिंदी में हम कैसे बोलते हैं। तो सबसे पहले ए को बोलते हैं ए। ए फॉर एप्पल, ई डबल पी एल ई। बी बी फॉर बॉल, बी ए डबल एल बॉल। सी क cat, cat cat. D dog, dog dog. E egg. ई और ए में हमेशा कंफ्यूजन रहता है। ए को ए कहते हैं, ई को ए कहते हैं। F fan. G goat. H hen. I ice cream. J for juice, juice. K for king, king. L lion, lion. M monkey, monkey. N nest, nest. O owl, owl, owl. P parrot, parrot, parrot. Q queen, queen, and queen. R rat, rat. S sun, sun. T train, train, train. U umbrella, umbrella, umbrella. V van, van. W watch, watch. X xylophone, xylophone, xylophone. Y yak, yak. Z इसे कहीं जी भी बोला जाता है। zoo, zoo, zoo. तो दोस्तों ये थी फ़ोनिक्स की सबसे पहली सीरीज़। अब मैं नेक्स्ट सीरीज़ में लेके आऊँगी कि हम 2 लेटर वर्ड्स को कैसे फ़ोनिक्स की हेल्प से बोलें, और उसके बाद होगा 3 लेटर वर्ड्स। अगर आप 2 लेटर वर्ड्स को अच्छे से बच्चे को सिखा देते हैं तो 3 लेटर वर्ड बोलने में उनको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी और एकदम अच्छे से प्रोनाउंशिएट करेंगे। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, जिससे आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे ना छूटे। थैंक यू फ्रेंड्स।